हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि माइक्रोटेक इन्वर्टर में आउटपुट लाइट जो फ्लिकर होता है उसका रीज़न क्या होता है। इस इन्वर्टर में क्या रीज़न है, हम इसको ऑन करके देखते हैं। इसको पहले से ही मैंने बैटरी कनेक्ट करके रखी है, तो हम इसका स्विच ऑन करके देखते हैं। आउटपुट का कनेक्शन भी मैंने करके रखा है इसका स्विच ऑन करने के बाद में इसका जो यूपीएस ऑन का लाइट है वो भी फ्लिकर होता है। तो इसका स्विच ऑन करके देखते हैं कि आउटपुट में क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसके आउटपुट में ये जो बल्ब है फ्लिकर कर रहा है, तो इसका क्या रीज़न हो सकता है, हम आज इस वीडियो में देखेंगे। इसको अभी सीरीज में चेक कर लेते हैं एक बार। इसका स्विच ऑन किया इनपुट का, तो ये मैच ऑन और चार्जिंग ऑन का लाइट ऑन हो रहा है अभी। फ्लैश की वजह से दिखाई नहीं दे रहा है। इसका सीरीज का बल्ब भी अभी ऑन हो रहा है। जैसे इसका इन्वर्टर का स्विच हम ऑन करेंगे, इस स्विच को, ये बल्ब जो है सीरीज का वो बहुत ब्राइट हो जाएगा। देखो, जैसे इसका स्विच ऑन करते हैं सीरीज का बल्ब ब्राइट होता है। इनपुट सप्लाई बंद करने के बाद में इसका स्विच ऑन कर देते हैं, तो ये सप्लाई रिटर्न जा रही है। इसका स्विच का ज़रा प्रॉब्लम है। हाँ, तो ये आउटपुट तो फ्लिकर हो ही रहा है, लेकिन इसका जो इनपुट पिन है इसमें सप्लाई आ रही है। यहाँ पे हम एसी वोल्टेज चेक करेंगे तो ये इनपुट सॉकेट में 230 वोल्ट शो करेगा। देखिए, इसमें 228 वोल्ट यहाँ पे शो कर रहा है। ये इनपुट सेक्शन में सप्लाई आने का रीज़न क्या हो सकता है, इसका जो रिले है ये रिले खराब होने की वजह से ये प्रॉब्लम आता है। तो हम इसका रिले रिप्लेस करके इसको एक बार चेक कर लेंगे। तो इस पीसीबी को हम बाहर निकालते हैं अभी। इसका जो रिले यहाँ पे कनेक्टेड है, तो हम इस रिले को बाहर निकालते हैं अभी। ये रिले को हमने बाहर निकाल लिया। हो सके तो गुड स्काई या ओमरॉन जैसे या प्ला जैसे ब्रांडेड कंपनी का ही रिले यूज़ करें। पीसीबी के होल हमको अच्छे से क्लीन करने होंगे। इसके सिवा हम दूसरा रिले नहीं लगा सकते यहाँ पर।
अगर ये होल साफ नहीं हो रहे तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा और मेटल लगा के इसको अच्छी तरह से मेल्ट होने के बाद में इसको डिसऑर्डर पंप से सक कर लो, तो ये जल्दी से क्लीन हो जाता है। तो ये रिले हमने भी निकाल लिया है। हम अभी दूसरा रिले यहाँ पे लगाएंगे। मैं ज़्यादातर इसमें गुड स्काई का रिले यूज़ करता हूँ। इसके कॉन्टैक्ट अच्छे होते हैं, जल्दी से ख़राब नहीं होता ये रिले। अभी वापस से हम इसको चालू करके देखेंगे। इसका स्विच ऑन किया, उसके बाद में इसकी सप्लाई अभी कांस्टेंट है। देखो ये अभी फ्लिकर नहीं कर रहा है। तो एक रिले का ही प्रॉब्लम था। अगर कभी आपको ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप इस रिले को थोड़ा सा मार के देख सकते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये परमानेंटली सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि रिले के जो कॉन्टैक्ट है अंदर से बर्न हुए थे, तो एक दूसरे से चिपक ही जाएंगे वापस से। इसके लिए इसको रिप्लेस करना ही बेहतर है। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगता है तो इस वीडियो को लाइक करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। आगे आने वाली वीडियो आप देखते रहो, जिसमें मैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ, जिससे जो नए सीखने वाले लोग हैं या जो इंटरेस्टेड लोग हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में, उनको ये वीडियो देख के फ़ायदा होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।